हेलो वीवर अस्सलाम वालेकुम। जहाँ भी होंगे खुश होंगे आबाद होंगे इससे मुस्कुराते होंगे। चलो आज का व्लॉग करते हैं शुरू। व्लॉग शुरू करने से पहले मेरे डेली विलेज व्लॉग ना सब्सक्राइब लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दीजिए। कमेंट जरूर किया कमेंट किया जे ते कह रहे कि धुप्प लगती है बाहर निकल ही ना। ठीक है, धुप्प का भी असी इलाज कर लिया। ठीक है, धुप्प का भी इलाज कर लेने, कोई गल नहीं है। वेखो धुप्प का इलाज कर लिया, चेक करो चेक। धुप्प का इलाज बाल्टे सिर ते रख लेने। ठीक है, पता नहीं कि बाबा जी ने सिर ते बाल्टे रखे हैं, इनू आंदे धुप्प का इलाज। हाँ फिर धुप्प का इलाज होया कि नहीं मैनू सही दसना। ठीक है, तो बाकी कमेंट दे विच भी कह रहा कि तेरे को नहीं होना व्लॉगिंग, तेरे को नहीं होनी, जा पड़ा। ठीक है, तो तू कैमरा चुक के मैनू हाँ हाँ तेरे को तो बोलिया भी नहीं जाना कैमरे अगे। ठीक है, जिवें तू आना मैं ठीक है एकड़ी कैमरा मैनू चुक के तो वहा उनके अगे बोल के तो वहा कैमरे अगे। उदों तो बोलती बड़िया बड़िया की बंद हो जाती कैमरा वेख के, तो तू कहना विचारा है। ठीक है, चलो इंज दे तो आते रहने ने कमेंट। चलने डेरे ते राती ना बारिश आई है वेखो, ते बदल भी साढ़े काफ़ी ज़्यादा बने ते चलने डेरे ते डेरे ते जाके तुहानू तूड़ी कंज लभींदी है। ताया आपू जान दी तुहानू कल विखाई मशीन लगी ते हुण तूड़ी लवान लगे ने ना, धड़ बनान लगे ने, ओह विखाने जाके। सुबह का ना तुसीं मौसम चेक करो, खोता चढ़ रहा खेतों के विच है, पट्ठे वढ़ रहे हैं। साढ़े अपने कम कार नूं लगे ने। ठीक है, मैं भी अपने कम नूं लगा है। वेखो इधरों बदल भी आ गए नीति छड्ड के, लगता बारिश आई है तो नस भज गए ने दाने साम के, ते मशीन छड्ड ही गए ने पई कीड़े दाने लैके जा रहे जे सब अनाज कट्ठा कर रहे ने साल दा पूरे दा। सारे लगे ने जोड़ लगे हैं, पूरा टिल मारते पे ने अपने वाला। ज्यादा तो ज्यादा ना जड़ी कणक ना कट्ठी कर लीए असीं, पता नहीं किन्नी लंबी लाइन बनाई ਲਈ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ बस। पहुंचाया डेरे ते बड़ियां थोड़ियां जिहियां पाइयां ने बस सैल भी पाने वाली पई। तुहानू दस्सां कणक ना जेह्ड़ी वड्ढना मतलब छुट्टी किदन होंदी, जिदन पैनी है ना बारिश। ठीक उस तो अगले दिन समझो तुहाडी छुट्टी है, ते उस तो अगला दिन भी ना जेह्ड़ा ओह् भी समझो छुट्टी दा लंघ जाना, क्योंकि 2 दिन पक्के होंदे नाड़ गिल्ला हो जांदा ते ओह् फिर ना वढींदी है ते ना पानी पींदी, इसलिए छुट्टी हो जाती है भाई। ये 2 कनाल ओह् पाइयां ने। ठीक है, ते इसलिए अज्ज उन्हां दी छुट्टी है। ठीक है, गिल्लियां हो गईयां ने बड़ियां, वेखो ना गिल्ली हो गई है सारी, पानी विच पानी सारी गिल्ली हो गई, पानी पाया विच, ये लग जाने ने 2-3 दिन। ठीक है, ते ताया बुझान कह रहा है कि इत्थे ना सप्प इक काफी ज्यादा वड्डा। ठीक है, 2 सोटियां मारियां ने खिच्च के ते वड़ गया खोडे च। हुण पता नहीं वड़िया खोडे च, ते खुड्डां भी काफी ज्यादा ने वाटे च, वाटे ओह् इत्थे वड़िया। ते एह् वट तो ना ध्यान नाल लगना पैना करना, क्योंकि खतरा ही है, सप्प काफी ज्यादा वड्डा था। लग गईयां ने 2 सोटियां ते जां जख्म हो गया ना, ते फिर ते हुण कीड़ियां चढ़ जानियां। कीड़ियां चढ़ गईयां समझो गया। शतूत। ठीक है, ते तुहानू खाना काफी ज्यादा लगे ने, है लगे खट्टे मिट्ठे ने ते बड़े ही ना स्वादी लगदे। सही गल हुण खा के तुहानू खाने ओह आह क्या
खट्टे मीठे भी ने ठीक है। देखो काफी ज्यादा लगे पर ना कुत्ते काट के लगे हैं ना कोई पहुंचता। ये रंग बरंगे भी होंगे, चिट्टे भी काले भी ठीक लाल भी, तीन किस्मां दे हुंदे ने। शतूत ते काफी मजे दे सी। इत्थे सठियां ने भड़ियां लोक ना लाउंदियां। इत्थे स्टाक लाना है, इत्थे मशीन लानी ठीक है। बिजलियां है पर थोड़ियां। चलो चलने घर वापस। ते ताए अबू जान दी ना जेह्ड़ी तूड़ी है ना वो भी लंबी गई ठीक है। नहर च पानी आया ते चाले नूं पानी आया। वेखो कणकां दा की हाल हो गया ना, भड़ियां भी ना डुबदियां जा रहियां। इधर देख भी बीच गई। है लाया स्टाले ने पानी तो भी ना उठ लिया। चलने अड्डे ते पानी पीने, पानी पी के चलने घर वापस। जाना घर वापस डेरे ते मोड़ आया समाना दा, मैनू मोड़ विखाओ। ओ जी मोड़ मस्जिद दी छत ते खेल रहे। किधर गया समान मोड़? वो आ गया जी मोड़। लाना ही मोड़ गया चला फिर एक वो बैठा है, एक आ बैठा है, दो ने। समान बड़े पसंद ने ना, समान फड़ के लेगी लैके आ भावें छाल मार दे समान तेरे उत्ते। नहीं तेरे उत्ते मारनी है, कहना मैं समान उत्ते छाल मारनी। एक दूसरे नूं बाद मार रहे ने। देख रहे आज छाल नहीं मार रहे। इस मेरा अज का व्लॉग उम्मीद करना तुहानू पसंद आया। लाइक शेयर कमेंट और दिल वाली व्लॉग नूं सबसक्राइब कर दिया करो ठीक है। सबसक्राइब कराया करो। मिलांगे अगले व्लॉग से नेक्स्ट व्लॉग से, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। सूरज का सनसैट भी ना गुरूब हो गया, सूरज के सनसैट नहीं नजर आ रहा आज। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।